इसने पहले भी माइक्रोवेव उड़ा दिया था। ओह शिट, मैंने तो 2 मिनट रखा था, ये तो आगे बन गया। और आज वो परफेक्ट मेजरमेंट से बनेगा। पक्का ब्लास्ट तो नहीं होगा? प्लीज दीदी शुभ शुभ बोलो। हे भगवान, इस बार सही बनना चाहिए। मैं तो थोड़ा दूर खड़ा होता हूँ। यस, मैंने कर लिया। गलतियों से ही तो परफेक्ट बनते हैं। सब बढ़िया है, एक प्रॉब्लम है। हाँ, वो वाली प्लेट तो अभी भी आईसीयू में है। वो वाला टॉपिक बंद कर दो अब।